सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब दा स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री। अज मैं बच्चों वास्ते बहुत अच्छी रेमडी लैके आई हाँ, क्योंकि छोटे जोड़े बच्चे होंगे ना उन्होंने दवाइयां खानियां बड़ियां औखियां लगदियां ने। तो उन्होंने वास्ते आप देसी एक नुस्खा दसांगे। तो वो देसी नुस्खा जो बहुत जल्दी इफेक्ट करता है। दवा जिवें स्टार्टिंग में प्रॉब्लम हो रही है ना, उस टाइम तुम ये नुस्खा करोगे तो उस टाइम बहुत जल्दी आराम मिल पाएगा। जिवें जिवें कि हो सकता है कि अज बच्चे को दिक्कत हुई है तो तुम अज जब सवेरे दिक्कत हुई है तो दोपहर को कर दो या शाम को कर दो। ये रेमडी जी उदो जल्दी वर्क करती है। तो वो रेमडी मैं किस तरह बनाऊँगी आ वेखिए। हम इस रेमडी वास्ते सानू चाहिए कि जो कि बच्चों रात को सुते सुते खांसी लग जाए, उथू लग जाता ना, जिवें अजकल वेख्या होएगा तो काफ़ी सारे बच्चों को प्रॉब्लम चल रही है। तो वो वास्ते लैनियां 7 तो 8 जड़ियाँ लसन दी कलियां लैनियां, ठीक है। हम इनू ना आप एवें करके पीस लाँगे, भावें कुंडी च कुट लेना, भावें करके स्लेब से पीस लेना। हम जड़े तुरियां मैं कुट लिया ही तो इनू इधर पावांगे कोली च। अजवैन ले लाँगे, 1 चम्मच अजवैन है। तेल पा लाँगे, बस इन्ना के तेल पाना, क्योंकि आप थोड़ा जिहा तेल बनाना ना, ये 2-3 दिन तुहाडा आराम नाल चल जाना। हुण इत्थों एवें किसी डंडे नाल फड़ लेना। हुण इहनूं चंगी तरह जिहड़ा साड़ लवांगे तेल नूं। हुण देख सकते हो कोली विच जिहड़ा कोली मैं उसकी गैस के उत्ते रखती है। हुण लसन नूं चंगी तरह साड़ देना है। जिहड़े लसन के सारे गुण ने ना तेल विच आ जाने चाहिए ने। इहनूं वधिया तरह साड़ लेना है। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗੀ, ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਛਾਤੀ ਤੇ ਕਫ ਜੰਮਿਆ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਨਾਲੇ ਇਸ ਤੇਲ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗੀ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਜੋ ਸੁੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਬੱਚਾ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜੀ ਖਾਂਸੀ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਬੜੀ ਦਿੱਕਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਾ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਸੋ ਪਾਉਂਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਖੰਘ ਪਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਅੱਕ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਛੋਟਾ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ 1 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ वो बड़े परेशान हो जाते हैं। बड़े बच्चे भी होंगे पर छोटे बच्चे ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो हम देख सकते हो जो सड़ना शुरू हो गया है। तो यदि जी वरतों है ना वो मैं तुहानूं दस दी किवें करनी है। वीडियो स्किप ना करना। वो एक मैं खाण वाली चीज़ भी दसांगी। खाण वाली चीज़ के नाल भी बहुत जल्दी रिलैक्स आता है, क्योंकि बाणी नूं दिक्कत हो गई सी पिछे तो बाणी वास्ते मैं यही रेमडी यूज़ की सी। हुण जिहड़ा ये तेल बन चुका है, इनू हजे एवें रहन देना है। आ लसन देख सकते हो कि लसन ते अजवैन बिल्कुल सड़ चुके हैं। इनू वधिया तरह साड़ लेना है। आप साड़ांगे ना तो ही जिहड़े लसन ते अजवैन के जिहड़े गुण ने ये तेल विच आ जाएंगे। हम तेल नूं एकदम नहीं आप यूज़ करना, इन्हें थोड़ा ठंडा होने देवांगे, यानी निग्गा जिहा होने देवांगे, फिर उस तो बाद जिहड़ा इसदा यूज़ करना है। हुण इहनूं मैं ठंडा होने वास्ते इहनूं नाले छान लांगी। हुण पहले कोसा होने देवांगे इहनूं, फिर उस तो बाद जिहड़ा मैं इहनूं छानांगी। एकदम बच्चे नूं उत्थों छड्डदा ना तो खास करके मदर का तो बुरा हाल हो जाता है, क्योंकि मेरा भी ये बुरा हाल हो जाता है। तो मैनूं ना किसी सियाणी बुढ़ी ने दस्सिया है कि भी ये वाली रेमडी कर देगा तो जो काका ना परेशान नहीं होएगा। एकम दे बारी भी मैं ही करती हुंदी हाँ, तो बाणी दे बारी भी यही करती हुंदी हाँ। हुण भी इन्हां नूं कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो मैं ही जी मक्की तेल है ना बना के रख लैनी हाँ। तो यह कोसा करके तो दे देनी उन्होंने। हुण ना एक होर चीज़ है मैं ये वो भी देनी है बच्चों को। हुण जिवें सर्दियां हुण मौसम चेंज होंदा पिया ना, तो वो मैं कदी कदी इन्हों चटा दिंदी है शायद। तो वो शायद मैं किवें बनानी है आओ वेखिए वो वास्ते भी। हुण ये जिहड़ी शहद है, शहद नूं आपां सिंपल भी दवांगे ना शहद असर करता है, लेकिन शहद वधिया तरह अच्छी तरह असर करे उहदे वास्ते आपां लवांगे एक तो मलट्ठी लवांगे। ये बने जिहदा पाउडर बनया बनाया मार्केट विच मिल जाता, टाबर दा आंदा है। बाकी तुहानूं जिहड़ी कंपनी का मिले वो ले लेना। तो हल्दी लवांगे, हल्दी सारे घरां विच आम मिल जाती। शहद है, शहद छाणन दे विच ते आम ही मिल जाता घरां विच। हुण इहदे वास्ते की करनी मैं इन्नी हल्दी लैनी है, टीस्पून दे नाल लै रही हूँ। तो जिन्नी हल्दी लई होंदी ना उन्ना ही मैं जिहड़ी मलट्ठी लै लैनी है।
ਹੁਣ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਟੱਬਰ ਦਾ ਹਨੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ठीक है। जे पिंडा थावां ते जे छोटी मक्खी का शहद मिल जाए ना तो वो बहुत वधिया रहता है छोटे बच्चों वास्ते। तो हुण इहदे च पा दांगी 2 चम्मच शहद। ਇਹ ਤੇ ਨਾ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਕੱਚਾ ਪੱਕਾ मौसम चल रहा है तो मौसम चेंज होंदे ना बच्चों को शाम को एक बार चटा जरूर दिया करो, क्योंकि वायरल है ना, जिवें स्कूल बच्चे जाते हैं छोटे पढ़ते हैं या फिर जो घर भी रहते हैं बच्चे खेडन वास्ते आ जाते हैं दूसरे बच्चे, तो एक बच्चे तो इन्फेक्शन बहुत जल्दी होता है। हुण इहनूं ना अच्छी तरह मिक्स कर लेना, बच्चे आराम नाल प्यार नाल खा लैणगे। इहदे मलट्ठी मिठी मिठी हुंदी है ते हल्दी भी बहुत ज़्यादा वधिया हुंदी है। तो इस चीज़ ना दवाई तो जिवें दवाई मैं ये नहीं कहूँगी कि दवाई तो स्किप करो, जिदे दवाई ने 3 दिनों में असर करना है ना, तो उत्थे इस चीज़ को देने दे नाल बच्चा जिहड़ा 1 दिन में राजी हो जाएगा। दवाई भी देंदे रहो तो ये देसी रेमडी भी करते रहो। जिवें इन्ना क देना है छोटे बच्चे नूं, 2 साल का बच्चा ना उन्होंने सिर्फ इन्ना क देना है, तो जे उस तो छोटा है तो फिर उन्होंने कि जिवें 6 महीने का बच्चा ना, 6 महीने के बच्चे जिवें सर्दी होना शुरू ही हुई है, जिवें गर्मियों पैदा होए ना बच्चे, उन्होंने सिर्फ इन्ना क देना। तो जे 6 महीने तो भी छोटा ना उन्हें सिर्फ उंगल देना, 2-3 बारी शहद एवं चटा देना, ठीक है। ठीक है, क्योंकि न्यूली मदर्स को ना इन्ना पता नहीं होंदा हैगा, तो नैट तो काफ़ी हैल्प मिल जाती उन्होंने। हुण यही चीज़ जिवें 2 साल तो बड़ा बच्चा है ना, तो वो वास्ते ये काली मिर्च पा लेना, जिन्ना तुसी हल्दी लोगे या मलट्ठी लोगे, काली मिर्च, अदरक या सुंड का पाउडर आता ना, सुंड पाउडर आता है मार्केट ईजिली मिल जाएगा, तो वो 2 चीज़ां रख लो घरे। तो बच्चे को कभी भी खांसी होए ना तो ये जी रेमडी तुसीं कर दो, तो बच्चे पूरी सर्दियाँ सौखियां निकलणगियां। होर एक मैं चीज़ तुहानूं दस्सां, जिवें हुण बच्चा कोई दिक्कत नहीं हो रही है कि बिल्कुल हैल्दी है, तो मौसम चेंज हो रहा है, अपन डर लगता है कि बच्चे को कोई दिक्कत ना हो जाए। तो एक तो जे बच्चा हैल्दी है तो कोई शायद नाम लाओ, बाकी दुध गर्म दुध जब आप शाम को बच्चे को देंगे ना, ज़्यादा गर्म भी ना हो ज़्यादा ठंडा भी ना हो, वो 1 चम्मच शहद का तो थोड़ी जी चुटकी का हल्दी पा के ना छोटे बच्चे को दिया करो, तो वो जो सर्दी खांसी जुकाम तो बचा रहेगा बच्चा, नाले बुखार तो भी। और जिन्ना मैं जी गल करती भी ना, इधरों जी रेमडी है निग्गी जी हो गई है, यानी कोसी। हुण इहनूं एवें छान लेना तो कोली ना ईजिली साफ हो जाएगी, टेंशन नहीं लैनी है। मैं ना कुछ नहीं बचा है। हुण जिहड़ा तेल है बन के बिल्कुल तैयार है। हुण ये जिहड़े 2 उंगलों के नाल निक्का निक्का तेल लै लेना, तो बच्चे की छत्त ते मल देना, तो यही जिहड़ा तेल है पैरों की तलियां ते मल देना, पैरों की तलियां ते अच्छी तरह मल के तो उन्होंने सवा देना। तो वो सॉक्स भी पा सकते हो, जो गर्मियों वाली सॉक्स ने ना अजे, तो वही सॉक्स तुसीं पा देना। तो जे ज़्यादा दिक्कत है ना तो फिर वो तलियां के उत्ते विक्स मल के तो सॉक्स पा देना, तो सॉक्स के नाल जिहड़ी गर्मी है वो पैरों ते बड़ी रहेगी। हुण ये जिहड़ा तेल है ना, इहनूं एवें 2 उंगलों विच लैके ते बच्चे की छाती ते, पसलियां ते पिठ ते यानी बैक ते पैरों की तलियां ते अच्छी तरह रब करना है, अच्छी तरह मसलना है, बच्चे को काफ़ी रिलैक्स फील होएगा। तो जे बच्चे को बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है ना, तो विक्स जी होंगी ना, विक्स को एक तो छाती से मलना, पसलियां से मलना, बैक से मलना, गले से मलना, एवं गले से मल के ना इस तेल भी गले से मलना, तो वो विक्स से ला के ना पैरों की तलियां तो उत्ते सॉक्स जरूर पा देना। तो उस तो बाद जो बच्चा रिलैक्स होकर ना बिल्कुल सो जाएगा, तो आराम नाल सारी रात सुता रहेगा, उन्होंने कोई कफ की प्रॉब्लम नहीं होएगी। तो जे तुहानूं वीडियो पसंद आ रही लाइक तो शेयर जरूर कर देना, तो वीडियो को WhatsApp ते स्टेटस से जरूर ला दिया करो, नाले अपने ग्रुप में जरूर पा दिया करो, फेसबुक पर भी शेयर करें करो। थैंक यू।